सुरुचि की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेसन का सीरा, जो सर्दियों में खाना बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपको बहुत कोल्ड है, कफ है, तो आप ये बच्चों को बना के दें, उससे उनको बहुत आराम मिलेगा और बहुत ताकत भी मिलेगी। और घर पे बनाना तो बहुत ही इजी है, तो आप उसके लिए इंग्रेडिएंट नोट कीजिए। हमने 100 ग्राम बेसन लिया है, 50 ग्राम हमने देसी घी लिया है, 2 स्पून हमने शुगर ली है, 5-6 हमने बादाम काट के रख लिए हैं, 4-5 हमने काजू काट के रखे हैं, 2 इलायची को हमने पाउडर कर लिया है, 1 गिलास हमने मिल्क लिया है और थोड़ा सा पानी लेंगे, देखेंगे कितनी जरूरत है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अब देसी घी डालेंगे। घी हमारा जब मेल्ट हो जाएगा तब हम बेसन डालेंगे। घी मेल्ट हो गया है। अब हम गैस फ्लेम लो करके इसमें बेसन डालेंगे। बिल्कुल ध्यान से डालेंगे कि उसमें लम्स ना बने। और लो फ्लेम पर हम बेसन को अच्छे से भुनेंगे जब तक उसमें से थोड़ी सी खुशबू आने लग जाएगी और ब्राउन कलर का हल्का हल्का ब्राउन हो जाएगा और उसमें से घी बाहर ना निकल जाए। और इसको अब हम धीरे धीरे बेसन को बेसन अच्छे से भुन गया है। अब हम देखिए उसका कलर भी आप चेक कर देख सकते हैं, उसका कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम वाटर ऐड करेंगे और फिर हम मिल्क डालेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसमें अब हम थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसको हिलाएंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और दूध ऐड कर देंगे। देखिए सीरा बनकर बस अब इसमें एक उबाल आएगा, 1-2, फिर हमारा सीरा बनकर रेडी हो जाएगा। इसमें अब हम 2 स्पून शुगर डाल रहे हैं। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इलायची, काजू और थोड़े से बादाम। आप कुछ भी इसमें अपनी पसंद से नट्स डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें किशमिश, कोकोनट कुछ भी डाल सकते हैं। बस अब इसको हम थोड़ा सा गाढ़ा होने देंगे, फिर हम इसको सर्व करेंगे। अभी 2 मिनट तक हम इसको ऐसे ही लो फ्लेम पर कुक करेंगे। सीरे में बबल से उबाल आ गया है। 1-2 मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही कुक करेंगे। उसके बाद हम इसको एक बाउल में ट्रांसफर करेंगे। इसको ज्यादा थिक और लाइट भी कर सकते हैं। अगर आप ज्यादा थिक नहीं चाहते तो आप इसमें और दूध ऐड करके इसको और पतला कर सकते हैं। 1/2 टीस्पून देसी घी और डालेंगे। आप चाहें तो मत डालिए। और बादाम, इसको गार्निश करेंगे। आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी नट्स डाल सकते हैं। किशमिश है, पिस्ता है, जो भी नट्स आप लाइक करते हैं। बेसन का सीरा बनकर बिल्कुल रेडी है, जो खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी है और हेल्थी भी है। आपको बेसन को फ्राई करते वक्त ध्यान रखना है कि गैस फ्लेम बिल्कुल लो हो और आप उसको बीच बीच में हिलाते रहें, क्योंकि बेसन बहुत जल्दी जल जाता है। तो लग रहा है कि आपका बेसन थोड़ा जल्दी ब्राउन सा हो रहा है, तो आप उसमें थोड़ा सा देसी घी और डाल दीजिए और उसको लो फ्लेम पर कुक कीजिए। आप इसको घर पे ट्राई कीजिए और मुझे बताइए आपकी रेसिपी कैसी बनी। अगर आपको ये मेरा प्रोग्राम अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब